ये एक ट्रूथ एंड डेयर गेम खेलने वाला डिवाइस। इसके डिवाइस की मदद से तुम लोग अपना ट्रूथ एंड डेयर गेम को और भी इंटरेस्ट कर सकते हो। ये वाला गेम का जो स्विच है इसको प्रेस करके तुम लोग इधर देख सकते हो, रेड और ब्लू एलईडी तुम लोग को इंडिकेट करेगा कि तुम लोग के पास ट्रूथ गिरा है या डेयर गिरा है। तो ये वाला डिवाइस मैंने किस तरह से बनाया था चला तुम लोगों को आज दिखा देता हूँ। ये वाला डिवाइस को बनाने के लिए जितना सारा कंपोनेंट है उन सारा कंपोनेंट का लिस्ट तुम लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा, उधर से तुम लोग जाके कंपोनेंट को चेक कर लेना क्या क्या कंपोनेंट चाहिए ये वाला डिवाइस को बनाने के लिए। कंपोनेंट अगर खरीदना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है लिंक, उधर से तुम लोग कंपोनेंट भी खरीद सकते हो। तो चलो अभी सारा कनेक्शन कर लेते हैं और सर्किट डायग्राम तुम लोग को वीडियो के एंड में मिलेगा, तो तुम लोग वीडियो को स्किप करके मत देखना, नहीं तो तुम लोग को सर्किट डायग्राम समझ में नहीं आएगा। तो चलो अभी फटाफट सारा कंपोनेंट को असेंबल करके ये वाला डिवाइस को बनाते हैं। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that speak. तो तुम लोगों ने पूरा वीडियो देख लिया मैंने किस तरह से ये वाला डिवाइस को बनाया है। तो चलो मैं तुम लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। जैसे तुम लोग ये वाला बटन को प्रेस करोगे तो एलईडी है तुम लोग को इंडिकेट कर देगा कि तुम लोग के पास ट्रूथ गिरा है या डेयर गया है। ये वाला डिवाइस को बना के तुम लोग अपना जो ट्रूथ एंड डेयर गेम है उसको और भी ज़्यादा इंटरेस्ट बना सकते हो। तो ये वाला डिवाइस तुम लोग जरूर बनाना और स्कूल में प्रेजेंट भी कर सकते हो। अपना दोस्त के सामने भी ये वाला डिवाइस बना के लेके जाओगे तो वो भी इंप्रेस हो जाएगा तुम लोग ये वाला डिवाइस देख के। तो तुम लोग ये वाला वीडियो पसंद आया तो तुम लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और ये वाला वीडियो को एक लाइक कर देना। और जितना भी कंपोनेंट मैंने यूज़ किया सारा का लिंक तुम लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उधर से तुम लोग इन सारा कंपोनेंट को खरीद भी सकते हो। वाला वीडियो अपने दोस्त के साथ भी शेयर कर देना, भी इस तरह का गेम बना के स्कूल में प्रेजेंट कर सकते हैं। अगर तुम लोग ये वाला वीडियो पसंद आया तो मैं सजेस्ट करूंगा तुम लोग ये दोनों वीडियो जरूर देखने, दोनों वीडियो भी तुम लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। तो चलो मिलते हैं अगले प्रोजेक्ट रिलेटेड वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।